أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا। खबर शामिल करते हैं गुजरात से, जहां मुफाद परस्त टोला फरमाइश पूरी न होने पर करप्शन का शोर मचाने लगे। कटौती करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। कंप्लेंट ऑफिसर BISP मोहतरमा फलकनाज एहसास कफालत सेंटर पर मीडिया टीम का सरप्राइज विजिट। एहसास कफालत सेंटर में खवातीन की इमदादी रकूम से कटौती का वावेला मचाने वाले गलत प्रोपेगेंडा से सेंटर बंद कराना चाहते हैं। गुजरात में कायम एहसास कफालत सेंटर में रकम के हुसूल के लिए आने वाली खवातीन ने मीडिया टीम को बताया कि सेंटर में इमदादी रकम की मुकम्मल अदायगी की जा रही है, जबकि दीगर सहूलियात पानी और छाँव का भी खाते का इंतजाम मौजूद है। अच्छी गाल है जरा अगर तुहारे इखलाक ना गाल कहंदे पे तुसा मतलब यो करे सो ठीक أهلا أهلا كيف الحال